हे गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो आज है जन्माष्टमी, आप सबको हैप्पी जन्माष्टमी। तो आज का ब्लॉग पूरा जन्माष्टमी में रहेगा। आज के ब्लॉग में बहुत मज़ा आने वाला है। तो अभी मैं सबसे पहले फ्रेश हो जाता हूँ, ब्लॉग को कंटिन्यू करता हूँ। तो गाइस, मैं तो फ्रेश हो चुका, अब कपड़े पहनता हूँ, फिर चलते हैं। आपको जन्माष्टमी जहाँ मनाया जाता है वो वाले स्थान में घुमाऊँगा, सब कुछ दिखाऊँगा अच्छे से। तो गाइस, फाइनली मैं तैयार हो गया। पता नहीं आज मेरी कंघी क्यों नहीं हो रही, शैम्पू से धो दिया शायद इसीलिए। फिर भी हो गया, क्या करते हैं, चलते हैं। ये है आश्रम जहाँ हम लोग आज जाने वाले हैं। यहाँ से 400 मीटर दूर है। आज ज़्यादातर लोग पैदल ही जाते हैं, ये सभी लोग वहीं जा रहे हैं घूमने। तो हम आप लोग को पूरा कंटिन्यू ब्लॉग करके दिखाते हैं। ये रास्ता है जहाँ से लोग जाते हैं, अभी हम लोग भी चलेंगे और पूरा आश्रम दिखाएंगे। आज वहाँ केक कटेगा उनका, श्री कृष्ण जी का। सी इज माई बाइक एंड माई लव। जा रहे हैं, आश्रम जा रहे हैं। यहाँ से बस 200 मीटर बचा हुआ है। देखिए कैसे पब्लिक जा रही है जन्माष्टमी देखने। तो चलिए चलते हैं आज आश्रम में। यहाँ पे फ़ोटो शूट के लिए बहुत अच्छा ही व्यू है रास्ते में आश्रम के। तो आप अगर फ़ोटो शूट करना चाहते हो तो कर सकते हैं, क्योंकि व्यू बहुत अच्छा रहता है यहाँ का। देखिए कितनी भीड़ है यहाँ आश्रम में। आज आप समझ लीजिए जैसे भंडारे में भीड़ होती है ना, पब्लिक बहुत ज़्यादा, वैसी आज भीड़ जा रही है आश्रम में। ये है आश्रम का मेन गेट, यहीं से जाया जाता है। अभी हम अंदर का व्यू दिखाते हैं आपको। आज बहुत सारी भीड़ है। यहाँ एक आज ठेला भी लगा है, पहला दिन है। अपनी बाइक में यहाँ पे लगा दिया हूँ पार्किंग। यहाँ पार्किंग की जाती है लगभग। ये देखिए साइकिलें की सब खड़ी। आज बहुत सारी भीड़, काफ़ी यहाँ पब्लिक है। यहाँ कई रास्ते हैं, इधर से हम लोग चलते हैं। वो हमारे दोस्त उधर जा रहे हैं, कैमरा थोड़ा डुल रहा है। ये साले दौड़ के भाग रहे हैं इधर, हम भी दौड़ते हैं। ये इधर नारियल तोड़ा जा रहा है, जो कि हमारे स्कूल फ्रेंड्स हैं। ये इधर भी पब्लिक बैठी है, फोटो वीडियो बना रही है। ये सब अपने भाई इधर हैं। ये सब अपने गांव के ही हैं, भाई हैं, दोस्तों भाई है। हाँ, कितने बजे आए हो आप लोग? हम लोग अभी आए हैं भाई। हाँ, ज़्यादा टाइम नहीं हुआ है। एंजॉय करो, एंजॉय करते हैं। इधर का व्यू काफ़ी अच्छा है। यहाँ सब लोग बैठे हैं, आराम कर रहे हैं, फोटो ले रहे हैं। अभी हम आपको अंदर का दिखाते हैं। अंदर का व्यू कुछ ऐसा है। यहाँ शिव जी बैठे हैं। अब हम लोग अंदर का व्यू दिखाते हैं आपको। इधर गर्मी भी लग रही है, काफ़ी सारी पब्लिक कुछ अलग सा रिएक्शन दे रही है, क्योंकि हम वीडियो शूट कर रहे हैं इधर। उनको लग रहा है कि कहीं हमारा वीडियो शूट कर रहे हैं, पर उनका हम वीडियो शूट नहीं कर रहे हैं, एक नॉर्मल ब्लॉग बना रहे हैं। ब्लॉग को कंटिन्यू करते हैं। पियो, पानी की भी सुविधा है आश्रम में। इधर का व्यू काफ़ी अच्छा है। यहाँ आप लोग फ़ोटो वीडियो शूट कर सकते हैं। काफ़ी लोग यहाँ वीडियो फ़ोटो शूट भी कर रहे हैं।
इधर से कुछ ऐसा व्यू है मंदिर का। इधर भी एक मंदिर है और इधर भी एक मंदिर है। अभी हम आपको अंदर से इसका अच्छे से व्यू दिखाएंगे। तब तक चलते हैं हम उधर जहाँ बच्चे लोग हैं। छोटा बच्चा जान के ना कोई आंख दिखाना रे, टुपी टुपी टप टप, टुपी टुपी टप टप, अकल का कच्चा समझ के हमको ना समझाना रे, टुपी टुपी टप टप, टुपी टुपी टप टप, भोली सूरत जान के हमसे ना टकराना रे, टुपी टुपी टप टप, टुपी टुपी टप टप, ना दिन ना दिन जा देंगे। ये दो ठो आज बच्चों वाला काम कर रहे हैं। छोटे बच्चों से भी ये सब गांव के हैं जिनको आप शायद जानते होंगे। एक दूसरे दोस्त हैं, बैठे एंजॉय कर रहे हैं। अंदर अपने केवल हमारे गांव की कृष्ण जन्माष्टमी पर आज हैप्पी बर्थडे है। ये है मंदिर के हमारे स्वामी जी और उधर बैठे हैं लाइन में। ये सभी दोस्त बैठे हैं इधर। आज कृष्ण जी नहीं आए हैं, रात में दिखावा नहीं ये मेन भगवान, ये है मंदिर और वो पुजारी जी बैठे हैं। आज बहुत सारी भीड़ है काफ़ी यहाँ। वहाँ भी कृष्ण जी नहीं बैठे हैं, फिर भी काफ़ी लोग उसमें वीडियो फोटो शूट कर रहे हैं। पता नहीं क्यों उनको क्या मज़ा आ रहा है। अब तो हम लोग चलते हैं बाहर। कितना अच्छा व्यू आ रहा है, काफ़ी लोग आए हैं यहाँ। वैसे कोई नहीं आता है, पर आज कृष्ण जी का जन्मदिन है तभी सब लोग आए हैं। ये हमारी लोग दीदी हैं, शर्मा की जा रही हैं, ये भी शर्मा रही हैं। आप लोग क्या करने आए हैं यहाँ? हम लोग दर्शन करने आए हैं। तो आप क्या करने आए हैं? हम यहाँ ब्लॉग शूट करने आए हैं। एक दीदी हमारी जो शर्मा रही हैं, पता नहीं। सिस्टर लोग हैं जो कि आज कृष्ण जी की जन्माष्टमी पर घूमने आई हैं। हाय कर दो, ब्लॉग शूट हो रहा है।
अंधेरे में कुछ ऐसा व्यू है मंदिर का, अभी अंदर जाके दिखाते हैं आपको। द्रगबिंदु की नैया पड़ी, द्रगबिंदु की नैया पड़ी भवे टूटे। दिन में आपको इधर काफ़ी सारी भीड़ दिखती रही होगी, पर रात को इधर बहुत कम लोग हैं। ये इधर आज केक कटेगा कृष्ण जी का, और प्रसाद भी बटेगा और खाना पीना मिलेगा। शंकर जी का शिवलिंग वाला मंदिर है। इधर बगल में बहुत सारी भीड़ थी, जो कि दिन में भीड़ थी, पर रात में अभी नहीं है। और इधर आज केक ही कटेगा, बर्थडे होगा। तो हम आपको शंकर जी का अंदर का व्यू दिखाते हैं। अंधेरा है उधर, पर फ्लैश जलाकर दिखाते हैं आपको समझ में आता होगा थोड़ा थोड़ा। इधर दिन का मैं शूट कर चुका हूँ, वो है रसोई। तो इधर ये जहाँ खाना खाते हैं सब लोग, स्वामी जी और सब लोग, ये अंदर का है, काफ़ी एक नंबर का दिख रहा है। और ये है स्वामी जी। मैं आपको इनका नाम दिखा देता हूँ, पढ़ लीजिएगा। ये नाम आप पढ़ लीजिए वीडियो को पुश करके। तो इधर नाइट में और अच्छा लगता है, पर डे में काम अच्छा लगता है, ज़्यादा पब्लिक है।